ओ वेरी गुड मॉर्निंग, जय श्री कृष्णा, राम राम सबको। और मैं आ गया हूँ अपने फार्म पर और आज हम लगाने वाले हैं सीमेंट। तो ये वाइट सीमेंट आ गई है। तो हम अभी बाहर की ओर से सीमेंट लगा रहे हैं। वाइट सीमेंट है और थोड़ा सा केमिकल भी है। પૂરું થઈ ગયું नहीं थी ये। तो फ्रेंड्स, हमने घर के चारों ओर ये वाइट सीमेंट और केमिकल लगा दिया है। खास करके इस वाली पूरी दीवार में ज़्यादा ही भेज आ रहा था अंदर, तो ये पूरा हमने लगा दिया है अभी।
भाई छाट रहा है कपिल अभी। दीवार में अंदर बाहर बे, दीवार में अंदर बाहर बे। बात हो ना नजीक में आगे तो आज मैं चाय बनाने वाला हूँ। चाय पीने वाले हम दो ही है, बाकी सब कोई चाय नहीं पीता। मैं भी बच्चों बाबा के कारण ही पीता हुआ। हाँ, बाकी कोई नहीं पीता। लाइन में